أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله تعالى في مقام آخر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما وقال الله تعالى في مقام آخر إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال معزز سامعین بزرگوں بھائیوں اور دوستوں پردہ نشین اسلامی ماؤں اور بہنوں تمام قسم کی تعریفات حمد و ستائش عظمتوں کی بریائی تحمید و تقدیس اس خالق کائنات مالک ارض و سما اور مدبر انس و جاں کے لیے ہے جو ہم تمام انسانوں کا اور کائنات کی ذرہ ذرہ چیزوں کا مالک مربی اور پالنہار ہے بیش بہا درود و سلام ہو اس ذات مقدسہ مبارکہ مطہرہ پر جس کا نام نامی اسم گرامی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جنہوں نے دنیا کے اندر آ کر حق کو باطل سے نور کو تاریکی سے اور ہدایت کو گمراہی سے چھانٹ کر نمایاں اور واضح کر دیا اللہم صلی علی محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد معزز سامعین اللہ رب العالمین کے فضل و کرم سے اللہ رب العالمین کی توفیق سے ہم اور آپ آج جمعہ کے دن اللہ کے بارگاہ میں جمع ہوئے ہیں اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما معزز سامعین میری ماں اور بہنوں آج کے اس خطبہ جمعہ میں ایک اہم موضوع آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں وہ موضوع ہے اللہ کا عذاب کیوں آتا ہے اللہ کا عذاب کیوں آتا ہے میں نے اس موضوع کو انتخاب اس لیے کیا کہ آج کل کے جو ہمارے ملک کے حالات ہیں ہماری معیشت تباہ ہے کاروبار ٹھپ پڑے ہوئے ہیں اور ہر آدمی ایک دوسرے سے اپنی پریشانی کو ساجھا کر رہا ہے بیان کر رہا ہے اور یہ کہتا ہے کہ میرے ساتھ یہ معاملہ ہے میرا کاروبار بند ہو چکا ہے میری معیشت تباہ ہو چکی ہے لیکن افسوس تو تب ہوتا ہے کہ جب ہمارا بھائی یہ سب کچھ جاننے کے بعد کہ ہمارا کاروبار ہمارا معاملہ ہمارے حالات بہت پیچیدہ ہو گئے ہیں
उसके बावजूद, जानने के बावजूद भी आज क्यों हम और आप अल्लाह के घर से जुड़ते क्यों नहीं हैं, अल्लाह से करीब क्यों नहीं होते हैं, अल्लाह के सामने अपने हाथ को फैलाते क्यों नहीं हैं, अल्लाह के सामने अपनी मुश्किलात को क्यों नहीं रखते हैं, अल्लाह के सामने अपने हालात को बयान क्यों नहीं करते हैं। अफसोस तो तब होता है कि जब इंसान के सामने अपनी परेशानी का रोना तो रोता है, जो इंसान उसकी परेशानी दूर नहीं कर सकता, उसकी मुसीबत को दूर नहीं कर सकता, लेकिन जिस रब के सामने रोना चाहिए था, जिस रब के सामने उसको अपनी मुसीबत बयान करनी चाहिए थी, आज वो इंसान उस रब को छोड़ करके उस रब के बंदे के सामने रोता है जो उसकी परेशानी दूर नहीं कर सकता। इसीलिए आज मैंने इस मौजू का इंतखाब किया, ये अल्लाह का अज़ाब क्यों आता है, आखिर अल्लाह हमसे नाराज़ क्यों है, आखिर अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे इतना खफा क्यों है कि रब्बुल आलमीन ने अपने आदाब की शक्ल में बेशुमार चीज़ें हमारे ऊपर नाजिल कर दी हैं और आज हम और आप अल्लाह के आदाब में गिरफ्तार हैं। मेरे भाइयों, मुल्क के हालात गौर से सुनिएगा। आज का मौजू अगर इंसान सुन लिया, सुनने के बाद अगर अपनी ज़िंदगी के अंदर चेंजिंग पैदा कर ली, तो याद रखिए वो इंसान कामयाब होगा। वरना अगर इंसान ये सोच कर सुनता है कि मैं सुनूंगा, उलमा इकराम बयान करते हैं, करें, उनका काम वो है और हमारा काम सुनना है, सुन करके अपने घरों को लौट जाएंगे, तो याद रखिए अल्लाह का अजाब आने में देर नहीं लगेगी, अल्लाह के अजाब के अंदर गिरफ्तार हम भी हो जाएंगे। तो मालूम ये हुआ कि मुल्क के जो हालात हैं सबके सामने हैं। मुल्क के अंदर हम और आप, जो कौम अल्लाह रब्बुल आलमीन को मानने वाली, और वो कौम जो है जो अपने महबूब नबी के रास्ते पर चलने वाली है, आज वो कौम जिल्लत और रुसवाई का सामना कैसे कर रही है, आज वो कौम जलील और रुसवा क्यों हो रही है, जो कौम क़यामत के दिन सारी उम्मतों के लिए गवाही देगी, सारी उम्मतों के लिए वो गवाही देगी, उस कौम से अल्लाह इतनी मोहब्बत करता है, उस कौम के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, खैर कुन तुम खैर उम्मतिन, कि ये कौम खैर उम्मत है, सबसे बेहतरीन उम्मत है। लेकिन आज क्या वजह है कि जिस उम्मत को अल्लाह ने सबसे बेहतरीन कहा है, जिस उम्मत को अल्लाह ने सबसे महबूब उम्मत बनाया है, आखिर वो उम्मत इतनी परेशान क्यों है, वो उम्मत इतनी जलील क्यों है, वो उम्मत इतनी रुसवा क्यों है। मेरे भाइयों, गौर कीजिएगा कि बनी इसराइल का वाक़या हम कुरान करीम में मुतअद्दिद मकामात पर पढ़ते हैं, और बनी इसराइल के वाक़े को अल्लाह ने मुतअद्दिद मकामात पर, बेशुमार मकामात पर तफसील के साथ बयान किया है। सूरह बकरा में ख़ास तौर से मैंने रमज़ान में दरस कुरान में बताया भी था कि बनी इसराइल कौन सी कौम थी। आपको मालूम होना चाहिए कि बनी इसराइल ये अल्लाह की लाडली कौम थी, अल्लाह की बहुत ही महबूब कौम थी, अल्लाह रब्बुल आलमीन इस कौम से बहुत मोहब्बत करता था। यही वजह है कि इस कौम के ऊपर अल्लाह ने बेशुमार इनामात नाज़िल किए हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन्हें रेडीमेड खाना मन्ने सलवा नाजिल किया इनके ऊपर, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बेशुमार अंबिया किराम को मबूस किया है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इनके ऊपर ऐसे ऐसे इनामात किए हैं कि कुरान करीम जब हम और आप पढ़ेंगे तो हमें मालूम होगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, या बनी इसराइल اذكروا نعمتي التي انعمت عليكم واني فضلتكم على العالمين। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनी इसराइल पर वो इनाम किया, और इस बनी इसराइल को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम जहानों पर फजीलत बख्शी थी। उस वक्त की जितनी भी कौमें थीं, सब कौमों पर बनी इसराइल को अल्लाह ने एक इनाम दिया था, एक फजीलत, एक मकाम दिया था। लेकिन जब यह कौम अल्लाह की नाफरमानी करने लगी, अल्लाह की नेमतों की नाशुकरी करने लगी, तो मालूम है आपको कि हर इंसान, हर फर्द
जब वो नमाज पढ़ता है और नमाज की हर रकात में कहता है गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलद्दाललीन, ऐ रब्बुल आलमीन उनके रास्ते पर न चला जिस पर तेरा गज़ब नाजिल हुआ और जिसको तूने गुमराह कर दिया। मग़ज़ूब अलैहिम कौन है? बनी इसराइल हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का गज़ब नाजिल हुआ किस पर? बनी इसराइल पर। और इंसान, हर इंसान अपने हर रकात में पढ़ता है गैरिल मग़ज़ूबी अलैहिम वलद्दाललीन, ऐ अल्लाह बनी इसराइल यहूदियों के तरीके पर न चलाना, क्यों? तेरा गज़ब उनके ऊपर नाजिल हुआ है। मेरे भाइयों, ये बनी इसराइलियों ने इतनी नाफरमानी की तो अल्लाह ने उनको इतना गिराया, इतना गिराया, इतना गिराया कि दुनिया वालों के लिए उन्हें इबरत का निशान बना दिया, दुनिया वालों के लिए इबरत का निशान बना दिया। और याद रखिए, जब तक कोई कौम अपनी हालत को नहीं बदलती है, अल्लाह उस कौम की हालत को नहीं बदलता। यानी उस कौम के अंदर सुकून, अमन और शांति उस वक़्त तक कायम रहेगी जब तक कोई कौम नाशुक्री ना करे, अल्लाह की नेमत की नाफरमानी ना करे, अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने, अल्लाह रब्बुल आलमीन के तालीमात को ठुकराए नहीं, कुरान का मजाक ना उड़ाए, तब तक उस कौम के अंदर, उस समाज के अंदर अमन व शांति, सुकून नाजिल होता रहेगा। इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन्नल्लाहा ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअन्फुसिहिम, कि जब तक मैं उस कौम की हालत को नहीं बदलता, जब तक वो कौम अपनी हालत को खुद ना बदल ले। किसी शायर ने क्या खूब कहा, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, न हो जिसको ख्याल खुद अपनी हालत के बदलने का। मालूम ये हुआ कि जब तक कोई कौम अपनी हालत को नहीं बदलती, अल्लाह उस कौम की हालत को नहीं बदलता। अब आइए हम देखते हैं कि जब जो कौम, जो बस्ती ईमान और तकवा के रास्ते पर चलेगी, जो कौम, जो बस्ती ईमान और तकवा के रास्ते को अपनाएगी, अपना ईमान मजबूत रखेगी, अल्लाह से डरते रहेगी, तो ज़मीन से भी रब्बुल आलमीन बरकत नाजिल करेगा, आसमान से भी बरकत नाजिल होगी। क्यों? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया ولو ان اهل القرى امنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والارض ولكن كذبوا فاخذناهم بما كانوا يكسبون। अगर ये बस्ती वाले, अगर ये गांव वाले, अगर ये कौम, ये बस्ती वाले अल्लाह रब्बुल आलमीन ईमान पर कायम रहती, तकवा इख्तियार करती, अल्लाह से डरती रहती, तो लफतहना अलैहिम बरकातिम मिनस समा, हम आसमान और ज़मीन के बरकतों के दरवाज़ों उनको उन पर खोल देते, आसमान और ज़मीन की तमाम बरकतें उन पर नाजिल होती रहती। वलाकिन कज़्ज़बू फ़अख़ज़नाहुम, लेकिन उन्होंने तकज़ीब किया, अल्लाह को झुटलाया, उसके नबी को झुटलाया, फ़अख़ज़नाहुम बिमा कानू यक्सिबून, तो हमने उनके करतूतों के बुनियाद पर उनके ऊपर अज़ाब नाजिल कर दिया, उनके करतूतों की बुनियाद पर उनके ऊपर अज़ाब नाजिल हुआ। यानी जो कौम ईमान और तकवा को छोड़ दे, अल्लाह पर ईमान को मजबूत कम करे या अल्लाह से ना डरे, तो रब्बुल आलमीन की तरफ से अल्लाह का अज़ाब नाजिल होता है। उसके बाद क्या फरमाया, अफा अमिना अहलुल कुरा अन यातियहुम बासुना बयातन वहुम नाइमून, क्या ये बस्ती वाले अल्लाह के आदाब से बेखौफ हो गए, अल्लाह के आदाब से बिल्कुल बेखौफ हो गए, सुकून में आ गए कि वो सोचते हैं कि अगर हम रात में सोएंगे तो हमारे ऊपर आदाब नाजिल नहीं आएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि याद रखो, तुम हमारे अज़ाब से बेखौफ मत हो, अगर तुम सोए रहोगे तब भी तुम्हारे ऊपर हमारा अज़ाब आ सकता है। अव अमिना अहलुल कुरा अन यातियहुम बासुना दुहं वहुम यलअबून, ऐ बस्ती वालों, क्या तुम अल्लाह के अज़ाब से निडर हो चुके हो, बेखौफ हो चुके हो कि तुम सुबह का टाइम होगा, तुम खेलते रहोगे तो अल्लाह का अज़ाब तुम्हारे ऊपर नाजिल नहीं होगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि अगर तुम खेलते भी रहोगे, सुबह का टाइम भी रहेगा, तब भी अल्लाह का अज़ाब तुम्हारे ऊपर आ सकता है। अफ़अमिनू मकरल्लाह, अफ़अमिनू मकरल्लाह, कि अल्लाह के ढीलपन से तुम बेखौफ हो चुके हो, फला यामनु मकरल्लाह इल्ला अल-क़ौमुल ख़ासिरून, याद रखो अल्लाह के ढील से बेखौफ वही होता है, वही कौम होती है जो नुकसान उठाने वाली होती है, नुकसान जो उठाती है, जो खसारा उठाती है, वही कौम अल्लाह के ढील से बेखौफ हो जाती है। मेरे भाइयों, गौर कीजिए, इस आयत करीमा के अंदर, इन आयात में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने
एक बात बता दी कि अगर जो कौम जो बस्ती ईमान को मजबूत रखेगी, अल्लाह का डर और खौफ अपने दिल में बसा कर रखेगी, तो ज़मीन और आसमान की बरकतें ऐसी कौम और ऐसी बस्ती पर नाजिल होगा, ऐसी कौम ऐसी बस्ती पर नाजिल होगी। और यही नहीं बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि आज जो मुल्क के हालात है, याद रखो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अजाब से डरते रहो, वरना अल्लाह रब्बुल आलमीन अजाब का कोड़ा तुम्हारे ऊपर बरसाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन अदाब का कोड़ा बरसाएगा, अदाब के कोड़े से तुम्हें मारेगा। अब आप बोलेंगे अदाब का कोड़ा ये क्या होता है, ये कैसी चीज़ है? आप कुरान करीम उठाइए, सूरह फजर आप खोलेंगे, 30वां पारा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या फरमाया, अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बियाद। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आपने नहीं देखा कि आपके रब ने कौम आद के साथ क्या किया? अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बियाद। ऐ नबी, क्या आपने नहीं देखा कि आपके रब ने कौम आद के साथ क्या किया? इरम ज़ातिल इमाद, जो लंबे लंबे खंबे वाले सुतूनों वाले बड़े लंबे चौड़े हुआ करते थे, डील डोल हुआ वाले हुआ करते थे, बहुत बड़ा बड़ा घर हुआ करता था उनका, उन उस मजबूत कौम को, उस बेहतरीन कौम को, उस जो है पावरफुल कौम को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बर्बाद कर दिया, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तबाहो बर्बाद कर दिया। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, अल्लती लम युखलक मिस्लुहा फिल बिलाद, ऐसी कौम को अल्लाह ने, किसी कौम को ऐसा बनाया ही नहीं था, जो ताकत और जो कुव्वत अल्लाह ने कौम आद के अंदर दी थी। आद एक मजबूत कौम थी, एक पावरफुल कौम थी, डील डोल वाले लंबे चौड़े रहा करते थे, लेकिन जब अल्लाह का अजाब आया तो अल्लाह के अजाब ने इनको भी नहीं छोड़ा। उसके बाद क्या फरमाया, उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, वसमूद الذين جابوا الصخر بالواد, कौम समूद को देखो जो वादियों में पहाड़ों को तराश तराश कर घर बनाया करते थे, पत्थरों को तराश तराश करके वो अपने मकानात बनाते, घर बनाते। वो फिर नदी लाउताद, और फिरौन को देखो जो है क्या नाम है, कीलों वाला, यानी वो अपने लोगों पर इस तरह से अदाब देता, अपने लोगों को सजा देता कि जब वो किसी पर जुल्म करना चाहता तो वो इस इंसान को सुला देता और उसके हाथ पैर पर मेखें यानी कीले मार गाड़ करके तब उसको मारता, उसको सजा देता था। और फिर आउन अदिल अवताद अल्लदीन तगौ फिल बिलाद, आपको मालूम है कि अल्लाह ने कौम आद को, कौम समूद को, फिरौन को तबाहो बर्बाद क्यों किया? इसलिए कि इन लोगों ने शहरों में नाफरमानी की, सरकशी की है, फअक्सरु फीहल फसाद, और ज़मीन में फितना फसाद बर्पा किया है, ज़मीन में फसाद बर्पा किया है। इन रब्बका लबिल मिरसाद, तेरा रब, बेशक तेरा रब घात में है। फसब अलैहिम रब्बुका सौत अदाब, तो याद रखो आपका रब इनके ऊपर अजाब का कोड़ा बरसाया, आपके रब ने इनके ऊपर अजाब का कोड़ा बरसाया है। मेरे भाइयों, गौर कीजिए, कौम आद को, कौम समूद को, फिरौन की कौम को अल्लाह ने तबाह बर्बाद इसलिए किया है कि उन लोगों ने ज़मीन में नाफरमानी की और सरकशी की है। मेरे भाइयों, इसी तरीके से आपको मालूम होना चाहिए, जब अल्लाह किसी कौम या बस्ती को बर्बाद करना चाहता है ना, तो उस बस्ती के खुशहाल लोगों को, अमीर लोगों को, बड़े बड़े पूजी पैसे वालों को के अंदर अल्लाह बिगाड़ पैदा करता है, पहले उनको ख़राब करता है, पहले उनके अंदर गंदगी पैदा होती है, तब जा कर के पूरी कौम के अंदर अजाब नाजिल होता है। अल्लाह ने फरमाया वइदा अरदना अन नुहलिक क़रियतन अमरना मुतरफिया फफसकू फिहा फहक अलैहा अलक़ौल फदमरनाहा तदमीरा। जब अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी कौम को हलाक करना चाहता है, बर्बाद करना चाहता है, तो उस कौम या उस बस्ती के जो असर रसूख वाले लोग हैं, खुशहाल लोग हैं, अमीर पैसे वाले लोग हैं, उनके अंदर गंदगी पैदा होती है, बुराइयाँ पैदा होती हैं, फदमरनाहा तदमीरा, उसके बाद पूरी कौम के ऊपर अदाब नाजिल कर देता है, पूरी कौम को तबाह बर्बाद कर देता है। मालूम यह हुआ कि अगर कोई कौम बस्ती को अल्लाह तबाह बर्बाद करना चाहता है तो सबसे पहले किसको तबाह करता है?
सबसे पहले अमीरों को, पैसे वालों को, अमीरों को, खुशहाल लोगों को अल्लाह तबाह व बर्बाद करता है। यही नहीं मेरे भाइयों, जब आप गौर करेंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर दौर में, हर गांव में एक एक नबी को भेजा। जब उस नबी ने अल्लाह की तालीमात को लोगों के सामने आम किया तो कमज़ोर तबके के लोगों ने नबी के तालीमात को जल्दी कबूल किया और मान लिया, अल्लाह पर ईमान ले आए। लेकिन जो बड़े बड़े लोग थे, खुशहाल लोग थे, उन लोगों ने नाफरमानी की और कहा इन्ना बिमा अरसलतुम बिहि काफिरून, हम तुम्हारी बात को नहीं मानते, हम तुम्हारी तालीमात पर अमल नहीं करते, हम तुम्हारे ऊपर ईमान नहीं लाते, तुमको नहीं तस्लीम, नबी तस्लीम नहीं करते। किन लोगों ने? पैसे वालों ने, अमीरों ने अल्लाह के नबी की तालीमात को का इनकार सबसे पहले खुशहाल लोगों ने किया। तो मालूम ये हुआ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जब किसी कौम या बस्ती को हलाक करना चाहता है तो क्या करता है? सबसे पहले अमीरों के अंदर गंदगी पैदा करता है और उनके अंदर गलत काम पैदा करता है। जब वो गुनाह करते हैं, खताएँ करते हैं तो पूरी कौम को तबाह व बर्बाद कर देता है। अब आइए देखते हैं अल्लाह का आज़ाब क्यों आता है, अल्लाह का आज़ाब क्यों आता है, सबब क्या है। सबब तो बहुत हैं, असबाब बहुत हैं, रीज़न बहुत हैं, लेकिन पांच असबाब बताऊंगा मुख्तसर तौर पर। वक्त की कमी की वजह से मैं पांच असबाब बताऊंगा। इन पांच असबाब को याद रखिए और सोचिए क्या हम उस असबाब में हम तो मुलव्विस नहीं, क्या वो रीज़न हमारे अंदर तो नहीं है, क्या वो गलतियां हमारे अंदर तो मौजूद नहीं है। अगर है तो उसको सुधारिए वरना अल्लाह के अजाब का इंतज़ार कीजिए। सबसे पहला सबब अल्लाह का अजाब क्यों आता है, अल्लाह का अजाब पूरी किसी कौम या बस्ती में तब भी आता है जब कोई कौम या बस्ती वाले इस्लाह करना छोड़ देते हैं, बुराई को देख करके अपनी आँखों को बंद कर लेते हैं, बुराई को देख कर खामोश हो जाते हैं और कहते हैं कि अरे करने दो, उसका मामला उसके साथ है, मेरा मामला मेरे साथ है। अगर कोई पड़ोसी का बच्चा चोरी करता है उसको समझाते नहीं हैं बल्कि वहीं पर खामोश हो जाते हैं। बुराई को देखकर बुराई पर खामोश होने वालों, इस्लाह ना करने वालों, जिस कौम के अंदर इस्लाह करने वाले लोग मर जाते हैं या अपने आप को खामोश कर लेते हैं उस कौम या उस बस्ती पर भी अल्लाह का अजाब आता है, उस कौम उस बस्ती पर भी अल्लाह का अजाब आता है। मेरे भाइयों आप सूरह आराफ उठाइए और तफसील के साथ पढ़िए कि एक बनी इसराइल की ही एक कौम थी जो बहर कुलजुम दरिया के किनारे वाक़े थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको आजमाइश में मुब्तला किया और कहा कि ऐ बनी इसराइल की कौम तुम सुनो, तुम जो है सनीचर के रोज़ मछली मत मारा करना, सनीचर के रोज़ मछली मत मारना बल्कि बाकी छः दिन तुम जो है मछली का शिकार करना, लेकिन एक दिन मत करना। अल्लाह ने मना कर दिया और आजमाइश के तौर पर क्या किया, शनिचर के ही रोज़ समुंदर में मछलियां ऊपर रहा करती थीं, वो लोग देखते थे, बाकी छः दिन समुंदर के नीचे मछली रहती थी, नज़र नहीं आती थी। आजमाइश इम्तिहान लेना था अल्लाह रब्बुल आलमीन को, छः दिन मछली नहीं आ रही है, एक दिन मछली आ रही है और उस दिन अल्लाह ने शिकार करने से मना किया है। तो अब इन लोगों ने क्या किया, एक हीला निकाला, चाल निकाली कि अब करें तो क्या करें। तो इन लोगों ने समुंदर के किनारे एक गड़ा खोद दिया और एक नाली समुंदर से बना दी कि चलो शनिचर के रोज जो मछलियाँ ऊपर आती हैं उस नाली के जरिए से गड़े में आ जाएंगी और इतवार को हम उस गड़े से मछलियाँ निकाल लेंगे। लिहाजा उन लोगों ने ऐसे किया, गड़ा खोदा, नाली बनाई, मछली आती थी और जब मछली आ गई तो नाली का दरवाज़ा बंद कर दिया और इतवार के रोज़ क्या किया, मछली को निकाल लिया। वो ये सोच रहे थे कि चलो अल्लाह की नाफरमानी से भी बच गए और हमारा काम भी हो गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, गौर कीजिएगा, ऐसे वक्त में तीन लोग वहाँ पर आ गए, तीन टुकड़े में लोग बढ़ गए। एक टुकड़ा तो ये था, एक जमात तो ये थी जो अल्लाह की नाफरमानी कर रही थी, दूसरी जमात तो ये थी कि जो नाफरमानी को देख रही थी, गलत काम को देख रही थी, खामोश बनी बैठी है, चलो कुछ नहीं बोलना है। तीसरी जमात ऐसी थी जो नाफरमानी को देख रही थी और साथ ही साथ उनको मना भी कर रहे थे, उनको क्या है, मना कर रहे थे कि मत करो, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तुम्हें मना किया है, ये नाफरमानी वाला काम है। अब गौर कीजिए कि जो लोग खामोश थे उन लोगों ने पूछा किससे, मना करने वालों से,
کہ ارے تم کیوں پوچھ رہے ہو، کیوں نصیحت کر رہے ہو؟ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِذُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُهُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا، چپ رہنے والوں نے منع کرنے والوں سے پوچھا کہ ارے تم منع کیوں کر رہے ہو؟ ان کے اوپر ہلاک آنے والا ہے، ان کو برباد اللہ رب العالمین کرنے والا ہے، عذاب ان پر آتا ہے، آنے دو، تم کیوں بولتے ہو؟ تم چپ رہا کرو، تم نصیحت کیوں کرتے ہو؟ تو نصیحت کرنے والوں نے کہا قالوا معذرة الى ربكم ولعلهم يتقون، اے میرے ساتھیو ہم نصیحت انہیں اس لیے کرتے ہیں تاکہ اللہ رب العالمین کے عجب سوال ہوگا، اے میرے بندو تم نے نافرمانی دیکھ کر تم نے نصیحت کیوں نہیں کی تھی؟ تو اللہ کے سامنے ہم کہہ سکیں گے اے اللہ ہم نے ان کو کہا تھا، سمجھایا تھا، ہم معذرت کر لیں گے، عذر پیش کر دیں گے، ولعلهم يتقون، اور ہو سکتا ہے بار بار سمجھانے سے یہ لوگ اللہ کی نافرمانی سے بھی بچ جائیں۔ غور کیجئے میرے بھائیوں، کیا کہا منع کرنے والوں نے، ہم اس لیے کر رہے ہیں تاکہ اللہ کے ہاں عذر پیش کر سکیں، اور ہو سکتا ہے بار بار منع کرنے سے یہ لوگ اللہ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچا لیں۔ لیکن کیا ہوا فلما نسوا ما ذکروا به انجینا الذین ینهون عن السوء، لیکن جو لوگ نافرمانی کر رہے تھے وہ لوگ منع کرنے والوں کی بات پر دھیان نہیں دیے اور ان لوگوں نے ان کی باتوں کو بھلا دیا۔ فلما نسوا ما ذکروا به انجینا الذین ینهون عن السوء، اللہ رب العالمین نے منع کرنے والوں کو نجات دلا دی، جو لوگ نافرمانی کرنے سے روک رہے تھے اللہ نے ان کو بچا لیا، باقی تمام لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا۔ فلما اتوا عما نهوا عنه قلنا لهم، جب نافرمانی زیادہ بڑھ گئی تو اللہ نے ان کی شکل و صورت کو بندر کی شکل بنا دیا، بندر کی شکل ان کی شکل و صورت کو بنا دیا، بندر بن گئے۔ میرے بھائیو غور کیجئے، جس سماج کے اندر، جس سوسائٹی اور معاشرے کے اندر اصلاح کرنے والے لوگ نہیں رہیں گے، برائی کو دیکھ کر برائی پر خاموش رہنے والے لوگ، برائی کو دیکھ کر چپ رہنے والے لوگ رہیں گے، برائی سے منع نہیں کریں گے، تو یاد رکھیے ایسی قوم، ایسی بستی پر تب بھی اللہ کا عذاب نازل ہوتا ہے۔ اور یہ یاد رکھ لیجئے گا، جو قوم، جو بستی برائی پر خاموش رہتی ہے، جو نافرمانی کرتی ہے، ان کے ساتھ وہ بھی پیسے جائیں گے، جیسے گیہوں گیہوں کے ساتھ گھن بھی پیسا جاتا ہے۔ اسی لیے جب تک اصلاح کرنے والے لوگ دنیا کے اندر موجود ہیں اللہ رب العالمین کا عذاب نازل نہیں ہو سکتا، لیکن اصلاح کرنے والے اگر ختم ہو جائیں گے، برائی پر خاموش رہیں گے، تو یاد رکھیے اللہ رب العالمین کا عذاب کا انتظار کیجئے۔ میرے بھائیو غور کیجئے کتنی بڑی بات ہے۔ تو معلوم کیا ہوا، سب سے پہلا سبب کیا ہے، جس قوم اور بستی میں اللہ کا عذاب تب بھی آتا ہے جو لوگ اصلاح نہیں کرتے ہیں، برائی کو دیکھ کر خاموش رہتے ہیں، اور برائی کے دیکھ کر کے وہ چپ ہو جاتے ہیں، تب بھی اس قوم پر اللہ کا عذاب آتا ہے۔ دوسری وجہ کیا ہے، اس قوم پر، اس بستی پر تب بھی اللہ کا عذاب آتا ہے جب لوگ ناپ تول میں کمی کرتے ہیں، سود بیاس کا کاروبار کرتے ہیں، لین دین میں کمی کرتے ہیں، ایک دوسرے کو دھوکہ دیتے ہیں۔ یاد رکھیے آج تو سود کی اتنی شکل لوگوں نے بنا لی ہے، نام خالی چینج کر دیا بس وہ جائز ہو گیا، چاہے وہ لون اس کو لے لیجئے، چاہے اس کو بیاز لے لیجئے، چاہے وہ لائف انشورنس لے لیجئے، چاہے اور کچھ بیمہ لے لیجئے، یہ سب سود کی یہ چور راستے ہیں، یہ شیطانی راستے ہیں، ان کو ہم نے نکالا اور سود کو اختیار کیا ہے۔ یاد رکھیے سود کھانے والوں، سود کا لین دین کرنے والوں، میں انشاءاللہ کبھی کسی خطبے میں اس کو تفصیل کے ساتھ بیان کروں گا، لیکن آج ایک بات بتانا چاہتا ہوں، اگر قوم کو اللہ کے عذاب سے بچانا ہے تو سود کا کاروبار بند کیجئے، سود کا لین دین بند کیجئے۔ جو لوگ سود کا لین دین کرتے ہیں، سود کا کاروبار کرتے ہیں یا سود کے اندر شامل ہیں، وہ اپنی ماں کے ساتھ زنا کرتے ہیں، وہ اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کرتے ہیں، اپنی ماں کے ساتھ زنا کرتے ہیں۔ کیا آپ چاہتے ہو اپنی ماں کے ساتھ زنا کرنا، اپنی ماں کے ساتھ منہ کالا کرنا؟ نہیں، تو سود کو چھوڑیے، سود کو چھوڑیے، سود کا لین دین چھوڑیے، سود کا کاروبار چھوڑیے۔ اگر جس قوم اور بستی میں سود کا کاروبار ہوگا، ناپ تول میں کمی ہوگی، اللہ رب العالمین کا عذاب اس قوم اور اس بستی میں آئے گا۔ اللہ رب العالمین نے فرمایا وَإِلَى مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، قوم مدین کی طرف شعیب علیہ السلام کو اللہ نے بھیجا،
और शुएब अलैहिस्सलाम की कौम क्या करती थी, नाप तौल में कमी करती थी। शुएब अलैहिस्सलाम ने समझाया कि नाप तौल में कमी मत करो, नहीं तो ज़मीन में फितना फसाद बरपा होगा। तो शुएब अलैहिस्सलाम को उनके कौम वालों ने कहा कि कालू या शुएब अस्सलातुका तअमुरुका, अरे शुएब आप नमाज पढ़ते हो, क्या आपको नमाज इसी चीज़ का हुक्म देती है कि आप हमें अपने आबा व अजदाद की इबादत करने से रोक दीजिए, क्या आप जो है हमारे नाप तौल में जो फायदा होता है उससे रोक दीजिए। मेरे भाइयों, शुएब अलैहिस्सलाम की बातों का इनकार किया, नबी की तालीमात का इनकार किया और कहा हमको नाप तौल में कमी करने से फायदा होता है, हम एक किलो के बजाय 900 ग्राम तौल कर देते हैं, 100 ग्राम फायदा होता है, हम इसको छोड़ नहीं सकते हैं। उसके बाद क्या हुआ, तीन तरह का अजाब आया शुएब अलैहिस्सलाम की कौम पर। पहला अजाब क्या आया, गर्मी लग रही थी उनको, बहुत ज़्यादा गर्मी का मौसम था। उन्होंने देखा कि आसमान में एक बदली आ रही है, खुश हो गए कि आप बदली आ रही है, आसमान से बारिश नाजिल होगी, लिहाजा वो बदली के पीछे पीछे भागे और बदली के नीचे आए। उस बदली के अंदर जो है आग का अंगारा था, अल्लाह ने आग के अंगारे को तमाम कौम वालों के ऊपर भेज दिया और सब जलकर राख हो गए, बर्बाद हो गए। एक अजाब तो ये था कि जलजला आया ज़मीन के अंदर और पूरे ज़मीन को तहस नहस करके पूरी कौम को तबाह बर्बाद कर दिया। एक अजाब तो ये था, एक चीख आती है, बहुत तेज आवाज में चीख आती है, जिस चीख ने उनके कान के पर्दे को नहीं फाड़ा बल्कि कान के पर्दे को फाड़ने के साथ साथ दिल को उनके बंद कर दिया और तमाम के तमाम लोग बर्बाद हो गए, सो गए, तमाम के तमाम लोग मौत की नींद सो गए। मेरे भाइयों, अल्लाह ने फरमाया अल्लज़ीन कज़्ज़बू शुऐबन कअल्लम यग़नौ फीहा, आए मेरे शुएब को झुटलाने वालों, शुएब की बात को ना मानने वालों, नबी की बात ना मानने वालों, कहां गए तुम्हारे घर, कहां गए तुम्हारे मकानात, कहां गए तुम्हारी तमाम प्रॉपर्टी, कहां गई। الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين, जिसने शुएब अलैहिस्सलाम को झुटलाया उसने नुकसान उठाया, तमाम के तमाम घरों को अल्लाह ने बर्बाद कर दिया। ऐसा लगता था यहाँ पर कोई बस्ती आबाद थी नहीं, सब घर को बर्बाद कर दिया। मेरे भाइयों, अल्लाह का अदब इसलिए भी आता है, अल्लाह का अदाब इसलिए भी आता है, जिस कौम और जिस बस्ती में लोग गाना बजाना का की शुरुआत करते हैं, कुरान को छोड़कर गाना बना बजाते हैं, अल्लाह की याद को छोड़ करके वो ड्रामे और फिर सीरियल देखते हैं, फिल्म देखते हैं, ऐसी कौम के ऊपर भी अल्लाह का अदाब आता है। आज हमारे नौजवानों का हाल देख लीजिए, माँ और बहनों का हाल देख लीजिए, ड्रामा फिल सीरियल चल रहा है, अजानें हो रही हैं, हय्याल-सला की आवाज़ आ रही है, अदान फिल्म और ड्रामे की आवाज को सिलो तो कर लेते हैं लेकिन जैसे ही अदान खत्म होती है फिर आवाज बढ़ जाती है, नमाज छूट जाती है, बच्चे नमाज छोड़ देते हैं, नमाजों से गाफिल हो जाते हैं, ड्रामा और सीरियल के चक्कर में अल्लाह की याद से गाफिल हो जाते हैं। मेरे भाइयों, याद रखिए, जहां पर ड्रामा और सीरियल के चक्कर में, गाने बजाने के चक्कर में अल्लाह को भूल जाओगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन का ऐसे बस्ती में अदाब आएगा, आएगा अजाब। अल्लाह ने फरमाया وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْتَرِي لَهْوَ الْحَدِيثِ لِيُضِلَّ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ, लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं जो खरीदते हैं बेकार चीज़ों को ताकि वो अल्लाह के रास्ते से गुमराह कर सकें, وَيَتَّخِذَهَا هُزُوًا, और अल्लाह के आयात का मजाक उड़ा सकें, أُولَئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ مُهِينٌ, ऐसे लोगों के लिए रुसवाकुन आज़ाब है, ऐसे लोगों के लिए रुसवा कुन आदाब है। अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु जो तर्जुमानुल कुरान थे, मुफस्सिर कुरान थे, उन्होंने कहा लहवल हदीस से मुराद गाना बजाना है, वो तमाम आलात हैं, वो तमाम ड्रामे और सीरियल हैं जो अल्लाह की याद से गाफिल कर दे, वो तमाम लहू लाइब तमाम तफरीहात के काम हैं जो अल्लाह की याद से गाफिल कर दे। मेरे भाइयों, गौर कीजिए, क्या आज हम मोबाइल पर गाना नहीं सुनते? आज कितने नौजवानों से मैंने पूछा, बहुत सारे नौजवान क्या करते हैं, गाना शुरू कर दिए, काम में लगे हैं, भाई क्यों गाना सुन रहे हैं? तो शेख टाइम पास होता है, टाइम अच्छे से गुजर जाता है। अगर सफ़र कर रहे हैं एयरफोन के साथ गाना सुन रहे हैं तो क्यों सुन रहे हैं भाई, तो वक्त अच्छे से कट जाता है, काम अच्छे से हो जाता है। अल्लाहु अकबर, गाना सुनने से सुकून मिलेगा,
इत्मीनान मिलेगा। अल्लाह ने फरमाया अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मईन्नुल क़ुलूब, अगर इत्मीनान चाहते हो, सुकून चाहते हो, अमन शांति चाहते हो, दिल को सुकून चाहते हो, घर में रहमत चाहते हो, अल्लाह को याद करो, कुरान की तिलावत करो, अल्लाह को याद करो, नमाज पढ़ो। इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इमाम कायनात का तरीका है, जब कहीं परेशानी के आलम से आते तो सबसे पहले अल्लाह के बारगाह में आते, दो रकात नफिल नमाज पढ़ते और कहते या बिलाल अकीमिस सलातु अरिहना बिहा, ए बिलाल नमाज कायम करो, सुकून पहुंचाओ। अल्लाहु अकबर। नमाज पढ़ने से सुकून मिलेगा, कुरान की तिलावत करने से सुकून मिलेगा। याद रखो मेरे भाइयों, ये हमारे और आपकी सोच है कि मोबाइल पर गाना सुनने से, मोबाइल पर वीडियो रिकॉर्डिंग सुनने से हमें सुकून मिलेगा, नहीं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने शैतान से क्या कहा मालूम है आपको? शैतान से कहा वस्तफ़िज़ मन इस्तता'त मिनहुम बिसौतिका वअज्लिब अलैहिम, आए मेरे, आए शैतान, जाओ जिस बंदे को मेरे गुमराह करना चाहते हो गुमराह करो, अपनी बेहतरीन आवाज़ में गुमराह करना चाहते हो गुमराह करो, मेरे बंदों के माल औलाद में शरीक हो जाओ, मेरे बंदों को अपने चेले चमचों से जिस तरह चाहो गुमराह कर लो, लेकिन याद रखो मेरे नेक बंदे तुम्हारे गुमराही में आने वाले नहीं है। ये खूबसूरत आवाज़ क्या है मालूम है आपको? ये गाने की सुंदर आवाज़ है, गाने की बेहतरीन आवाज़ हमें अच्छी लगती, लेकिन कुरान की अच्छी तिलावत अच्छी नहीं लगती, हमें अज़ान की अच्छी अज़ान अच्छी नहीं लगती, हमें बेहतरीन उलमा इकराम के बयानात अच्छे नहीं लगते, लेकिन अगर किसी जो है औरत का, किसी जो है मर्द का अगर गाना सुनना है तो हमें बहुत प्यारा लगता है, बहुत ही बेहतरीन लगता है। याद रखिए, ये गाना बजाना, ये लहू लहीब, ये तमाम खुराफात, ये करने वाले शैतान के चेले हैं। ये किसके चेले हैं? शैतान के चेले हैं, और शैतान उनको गुमराह कर रहा है। और जो अल्लाह के बंदे हैं उनका ताल्लुक नमाज से रहता है, उनका ताल्लुक कुरान से रहता है, उनका ताल्लुक इमाम कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान से रहता है। मेरे भाइयों, वक्त 5-10 मिनट ज़्यादा मैं आप कर लूँगा, लेकिन बात जो दो और बतानी है मैं उसको बताना ज़रूरी समझता हूँ, इसलिए कि अल्लाह का अज़ाब क्यों आता है, तीन मैंने बता दी है। चौथी बात यह है, अल्लाह का अजाब हमारे समाज में, कौम में तब भी आता है जब समाज और माशरे के लोग फहश कामों में, जना के कामों में मुलव्विस हो जाएं। अल्लाह ने फरमाया वला तकरबुज़ ज़िना, ज़िना के करीब मत जाओ, ज़िना करना तो दूर की बात है, ज़िना के करीब ही मत जाओ, ऐसी बुराई है जिस बुराई को तुम करोगे तुम्हारे माशरे को तबाह व बर्बाद कर देगी। मुझे अफसोस के साथ इस बात को कहने दीजिए, मैं कहना चाहता हूँ इस मिंबर रसूल से, आज हमारा माशरा समाज बर्बाद इसलिए भी है कि अगर शादी ब्याह होता है तो मर्द औरत एक साथ इकट्ठे वहाँ पर बात भी कर रहे हैं, काम भी हो रहा है, दूल्हे को औरत भी देख रही है, सब कुछ हो रहा है, मेहंदी और इस तरीके से हल्दी औरतें भी लगा रही हैं, वो औरतें जो गैर महरिम हैं। मेरे भाइयों, बताने दीजिए, इसको बयान करने दीजिए कि आज क्या वजह है कि वहाँ पर आपके लिए सब जायज़ हो जाता है, लेकिन अगर आप कहीं और जाते हैं, मस्जिद में आएंगी, वहाँ पर बुराई पैदा होगी, नमाज पढ़ेंगी वहाँ पर बुराई पैदा होगी, कुरान की तिलावत करेंगी वहाँ पर बुराई पैदा होगी, लेकिन अगर मार्केट में जाते हैं, गैर महरम से बात करते हैं, अपने बहनोई से बात करते हैं, जीजा से बात करते हैं, वहाँ पर बुराई पैदा नहीं होगी। याद रखिए, खलेरा भाई भी खलेरी बहन से बात नहीं कर सकता, चचेरा भाई चचेरी बहन से बात नहीं करता, कर सकता क्यों? क्या खलेरे भाई की शादी खलेरे बहन से हो सकती कि नहीं हो सकती? हो सकती ना, जायज़ है कि नहीं जायज़ है? अगर जायज़ है तो बात नहीं कर सकता, वो हराम है उसके लिए। चचेरा भाई चचेरी बहन के लिए हराम है, क्यों? वो उससे बात नहीं कर सकता, बात करना जायज़ नहीं है। जब शादी जायज़ है तो बात करना जायज़ नहीं है। याद रखिए, वो गैर मुहरिम है आपके लिए, वो क्या है? गैर मुहरिम है, माँ है, आपकी बहन है, बेटी है, ये सब आपके लिए महरिम है, खाला है, इससे आप बात कीजिए, आपसे उनको देख सकते, लेकिन जो गैर मुहरिम है आप उनसे बात नहीं कर सकते। याद रखिए, ये फितना फसाद हमारे समाज में मौजूद है। आज हमारे घरों में कोई भी आ रहा है, सबको परमिशन है, आओ बगैर परमिशन के आ जाओ,
किसी को भी देख लो, हमारी माँ को, हमारी बहन को। मेरे भाइयों, ये जना का रास्ता हम और आप खोल रहे हैं, जना का रास्ता खोल रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरे साहबियों, पांच बुराइयां जिसके अंदर आ गईं, वो पांच बुराइयां आने के बाद भलाई का खात्मा हो जाता है उस समाज से। वो पांच बुराई क्या है? पहली बुराई अल्लाह के नबी ने फरमाया, लम तदहरिल फाहिशा कौम फी कौमिन कत्तु, जिस कौम के अंदर फहश बुराइयां बेहयाइयां अगर आ गईं तो उस कौम के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ताउन जैसी बीमारी को लाता है और ऐसी ऐसी बीमारी को अदाब की शक्ल में नाजिल करेगा जिस बीमारी का नाम बाप दादा ने भी नहीं सुना होगा। आपने कभी सुना था कोरोना बीमारी का, कोरोना वायरस का नाम? कभी सुना था चिकनगुनिया का नाम? कभी सुना था कैंसर का नाम? जो 70 साल के पहले के हैं, मैं उनसे पूछना चाहता हूँ कि क्या आपने कभी सुना था? लेकिन आज कोरोना भी आया, चिकनगुनिया भी आया, कैंसर भी आया, शुगर भी आया और हार्ट के मरीज भी आए, सब नाम आ रहे हैं। क्या वजह है? हमारे अंदर वो बुराई आ चुकी है, बेहयाई आ चुकी है, जिस बेहयाई ने इस बुराई को, इस मरीज, इस बीमारी को जन्म दिया, अल्लाह ने अजाब की शक्ल में भेजा है। आज देख लीजिए, हर लोग परेशान हैं कि हमारा धंधा नहीं चल रहा है, कारोबार नहीं चल रहा है कोरोना की वजह से। मेरे भाइयों, ये अल्लाह का अजाब है। दुआ कीजिए, अल्लाह से करीब होइए। और पांचवी चीज़, आखिरी चीज़ क्या है कि हमारे कौम में, बस्ती में अल्लाह का अजाब तब भी आता है जिनकी तन्हाइयाँ गुनाहों से पाक ना हो, जिनकी तन्हाइयाँ गुनाहों से पाक ना हो। दिखने में तो माशाल्लाह नमाजी भी हैं, ताज्जुद गुजार भी हैं, तकवा शियार भी हैं, दीनदार भी हैं, हाजी भी हैं, उमरा भी किए हुए हैं, लेकिन रात में जब बैठते हैं अकेले में, जहाँ पर दुनिया की कोई नज़र नहीं पड़ रही है, वहाँ पर वो हराम काम कर रहे हैं, शराब पी रहे हैं, गाना सुन रहे हैं, फैश गाने सुन रहे हैं, फैश काम कर रहे हैं। याद रखिए, जिस कौम और बस्ती के लोग अगर उनकी गुनाह, उनकी बुराइयाँ उनके तन्हाइयों से पाक नहीं है, तो ऐसे कौम पर भी अल्लाह का अजाब आता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया, हजरत सौबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रावी हदीस हैं, बयान फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया, लयकूनन्ना अक्वामन याती यौमल क़ियामा, मेरी उम्मत में से कुछ लोग क़यामत के दिन इस हाल में आएंगे कि उनकी नेकियां पहाड़ के बराबर होंगी, बहुत ज़्यादा नेकियां होंगी, नमाज बहुत पढ़ते होंगे, दीनदार होंगे, तकवा बहुत उनके अंदर होगा, ईमान अच्छा होगा और सदका खैरात करते होंगे, हज किया होगा। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या करेगा? हवा अम मंसूरा, उनकी तमाम नेकियों को हवाओं के अंदर उड़ा देगा, ज़ाय कर देगा, बर्बाद कर देगा। हजरत सौबान ने पूछा अल्लाह के नबी, आखिर रीज़न क्या है, सबब क्या है कि अल्लाह उनके इन तमाम नेकियों को ज़ाय और बर्बाद कर देगा? अल्लाह के नबी ने फरमाया कि वो तुम्हारे ही भाई होंगे, तुम्हारे नस्ल से होंगे, लेकिन क्या होगा, वो हमारी तरह नमाज पढ़ेंगे, हमारी तरह जो है सदका खैरात करेंगे, ज़कात देंगे, लेकिन क्या होगा कि वो लोग तहज्जुद भी पढ़ेंगे, लेकिन रात में वो तन्हाई में जब अकेले जाएंगे तो गुनाह के काम करेंगे, वो लोग फहश काम करेंगे, गलतियां करेंगे, हराम काम करेंगे, अल्लाह की नाफरमानी वाला काम करेंगे, इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी तमाम नेकियों को बर्बाद कर देगा। मेरे भाइयों, इसीलिए मैं आपसे कहना चाहता हूँ, जिस तरह हम जलवत में ज़ाहिरी तौर पर अच्छे हैं, वैसे अपने आप को बातनी तौर पर भी अच्छा बनाएं। हम जब अंधेरे में जाएं, अकेले में रहें, तो कम से कम वहाँ पर किसी इंसान का डर नहीं तो अल्लाह का डर रखें कि कोई देखे या ना देखे, अल्लाह रब्बुल आलमीन देख रहा है। तो मेरे भाइयों, आज के इस खुतबे जुमा में मैंने आपके सामने अल्लाह का अजाब क्यों आता है, पांच सबब बताया है। पहला सबब यह है कि जिस समाज और माशरे से इसलाह करने वाले, बुराई करने वाले का खात्मा हो जाएगा, उस समाज और माशरे के अंदर तब भी अल्लाह का अजाब आएगा। और दूसरा सबब यह है कि जिस समाज और माशरे के अंदर नाप तौल में कमी होगी, कम वजन करके लोग जो है लोगों को देंगे, सूद और ब्याज का कारोबार होगा, एक दूसरे के अल्लाह की नाफरमानी होगी, तो वहां पर भी अल्लाह का अजाब आएगा। तीसरी चीज़,
चीज क्या है, लोग गाना बजाना सुनेंगे, लोग कुरान को छोड़ देंगे, नमाज को छोड़ देंगे, ड्रामे और सीरियल में लगे रहेंगे, अल्लाह की आवाज पर ध्यान नहीं देंगे, तब भी अल्लाह का अजाब आएगा। और चौथी चीज क्या है, चौथी चीज यह है कि फहिश कामी और जो है जनाकारी आम हो जाएगी, तब भी अल्लाह का अजाब आएगा। और पांचवा सबब यह है कि गुनाहों से हम तन्हाइयों में पाक नहीं रहेंगे, हमारे जिस्म गुनाहों से तन्हाइयों में आलूदा रहेंगे, तब भी अल्लाह का अजाब आएगा। ये पांच असबाब हैं मेरे भाइयों, अगर इन तमाम परेशानियों से बचना है, अल्लाह के अजाब से बचना है, अल्लाह के वास्ते, अल्लाह के वास्ते अल्लाह से करीब होइए, जुड़िए, नमाज पढ़िए, दीनदारी इख्तियार कीजिए। मुझे अफसोस होता है, मैं बार बार कहता हूँ कि अगर कहीं खाने की दावत हो तो 10 मिनट पहले हम पहुँचेंगे कि कहीं खाना ख़त्म ना हो जाए, कहीं खाना ना मिले। लेकिन अफसोस है, आज जुमा के दिन हमारा नाम रजिस्टर में आना है फरिश्तों के, बार बार आलिम कहता है जुमा की अजान से पहले पहुँचिए, लेकिन वही बात, हम आराम से आएंगे, आराम से नमाज पढ़ लेंगे, आराम से खुतबा सुन लेंगे। मेरे भाइयों, नेकियों के काम में आगे बढ़िए, वरना अल्लाह का अजाब आम हमारे और आपके ऊपर आएगा। आपने सुना होगा कि उस्मानाबाद लातूर के अंदर जो जलजला आया था, आपने सुना है, जलजला आया था लातूर के अंदर, उस्मानाबाद के अंदर, तकरीबन 10-15 साल 20 साल पहले, आपको वहाँ जाकर देखना हो चाहिए। हम लोग मुमरा में पढ़ते थे, मुमरा के अंदर उस्मानाबाद लातूर के कुछ लोग वहाँ पर भाग कर आए, एक बिल्डिंग के अंदर रहने लगे, क़याम करने लगे। हमने अपने आँखों से देखा, हम लोग छोटे बच्चे थे, पूरी ज़मीन, पूरी बिल्डिंग 3 माले की बिल्डिंग थी, अल्लाह ने उन नाफरमान बंदों को बिल्डिंग समेत ज़मीन में धंसा दिया। आज भी उसका टेरिस मौजूद है, आज भी मौजूद है, 3 माले की बिल्डिंग को अल्लाह ने ज़मीन में धंसा दिया, पूरे लोग धंस गए और पूरा टेरिस आज भी मौजूद है। अल्लाह ने इबरत का निशान बनाया मेरे भाइयों, डरिए अल्लाह से, डरिए, डरिए अल्लाह से, वरना याद रखिए जब जलजला आएगा, अजाब आएगा ना, तो कोई बचा नहीं सकता आपको। आज थोड़ी सी आग लगती है तो माँ बेटे को देख के भागती है, बाप देख बेटे को देख के भागता है, अरे अपनी जान प्यारी है, पहले अपनी जान बचाओ। मेरे भाइयों, जब अजाब आएगा ना, तो कोई नहीं बचाएगा आपको अल्लाह के सिवा। लिहाजा अल्लाह को याद कीजिए, इसलाह कीजिए, बुराई का खात्मा कीजिए, सूद ब्याज से अपने आप को बचा लीजिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से हम दुआ करें कि रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों के गुनाहों को माफ़ फरमा दे, हमारी ख़ताओं को माफ़ फरमा दे। ऐ अल्लाह, अज़ाब की जो भी शक्लें हैं, अल्लाह तो हमें उससे महफूज कर दे। रब्बुल आलमीन तो अपने से रिश्ता हमारा मजबूत कर दे, तो अपने से डरने वाला बंदा बना ले। रब्बुल आलमीन हमारे ख़ताओं को माफ़ फरमा दे, हमारे गुनाहों को अल्लाह तो माफ़ फरमा दे। रब्बुल आलमीन हमें ज़ाहरी तौर पर भी तुझसे डरने वाला और बातनी तौर पर भी तुझसे डरने वाला बना दे। अल्लाह हमारे जो भाई जो खुद कुरान और सुन्नत की बात को सुनने के लिए यहाँ पर आए हुए हैं, अल्लाह उनके ईमान को मजबूत कर दे, उनके दिल को खोल दे, कुरान से करीब कर दे, अल्लाह के अल्लाह से करीब कर दे, और उठने से पहले हमारे गुनाहों को या रब्बुल आलमीन माफ़ फरमा देना। अल्लाह जो दुनिया से जा चुके हैं उनके कब्र को नूर से मुनव्वर कर दे, जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमा दे। अल्लाह इस इस्लामी किले को तो आबाद कर दे। अल्लाह जो इस इस्लामी किले को आबाद करने के लिए जो भाई भी हर जुमा को या कभी भी 1-2 रुपये से मदद करते हैं, अल्लाह उनकी मदद को कबूल फरमा लेना, उनके पैसे को कबूल फरमा लेना और जन्नत में दाखिले का जरिया बना देना। लिहाजा मेरे भाइयों, मैं आपसे फिर गुजारिश करूँगा कि आप अपना कीमती पैसा जो अल्लाह ने आपको दिया है, वो कीमती असासा सिर्फ 50 रुपये आप जो है इस मस्जिद के लिए, अल्लाह के दीन के लिए, कुरान और सुन्नत की बातों को आम करने के लिए आप ज़रूर दें। मेरी माँ और बहनें आप भी दें, ताकि अल्लाह का अजाब हमसे दूर हो सके, अल्लाह हमसे राज़ी हो सके और खुश हो जाए, और हमारा समाज, हमारा माशरा इस तौहीद की रोशनी से वो जो है मुनव्वर हो सके। अल्लाह हमारी इस तमाम नेकियों को कबूल फरमा ले। आमीन। तकब्बल या रब्बल आलमीन।